अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद गुलाम दस्तगीर। मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। आज एक बार फिर मैं आपको ऐसी फ़ाइल सिरप का रिव्यू देने लगा हूँ। ऐसी फ़ाइल सिरप दो किस्म के होते हैं, एक ऐसी फ़ाइल 125 और एक ऐसी फ़ाइल कफ़ सिरप है। ये नबी कासिम से बनाता है और ऐसी फ़ाइल 125 की प्राइस की बात करें तो 190 रुपीज़ है, और जो ऐसी फ़ाइल कफ़ है ये इसकी प्राइस की बात करें तो 150 रुपीज़ इसकी प्राइस है। इन दोनों के दरमियान फ़र्क ये, जो ऐसी फ़ाइल कफ़ सिरप है वो ड्राई कफ़ में, नज़ले ज़ुकाम में, गले की खराश में इसको यूज़ कर सकते हैं हम। और जो सा ऐसी फ़ाइल 125 सिरप है वो बलगमी खांसी या पुरानी खांसी हो चुकी हो, सीने की जकड़न वगैरह, तो उसमें इसका इस्तेमाल हो सकता है। दोनों सिरप आप बच्चों को दे सकते हैं। ये था आज का मेरा टॉपिक। अगर आपको मेरी इंफॉर्मेटिव वीडियो पसंद है तो मेरा चैनल लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। अल्लाह ताला आपका हामिद व नासिर है।